محمد محمد بزرگان ملت برادران ایمانی خداوند متعال کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے یہ توفیق اور سعادت نصیب کی کہ امام حسین علیہ السلام کا ذکر برپا کر سکے. اس توفیق اور اس سعادت کی قبولیت کے لیے اور مزید توفیقات میں اضافہ ہو اس کے لیے مل جل کر صلوات پڑھتے ہیں محمد و آل محمد پر. اللہم صل علی محمد و آل محمد. ویسے پوسٹر میں ٹاپک لکھا گیا تھا خمر, لیکن مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے یہاں پہ آ کر کہ وہ والا ٹاپک لے کر شاید مجھے کچھ آؤٹ پٹ زیادہ ملنے والا نہیں ہے. جو انٹینڈیڈ آڈینس ہے وہ شاید کم دکھ رہی ہے, تو ابھی ایسا ارادہ کیا کہ کسی اور ٹاپک پہ آج بات کریں گے, پھر خدا نے کبھی توفیق دی تو خمر کے اوپر انشاءاللہ بات کریں گے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. انشاءاللہ 45-50 منٹ کی اس گفتگو کے اندر جس ٹاپک کو میں نے ابھی سوچا ہے کہ آپ کے سامنے پیش کروں وہ ہے دنیا متاع للغرور. متاع للغرور یعنی یہ قرآن مجید کی آیت ہے, سورہ آل عمران کی 185 نمبر کی آیت ہے. اگر اس کا رف ٹرانسلیشن اگر ہم لوگ کرتے ہیں متاع للغرور, دھوکے کی جگہ, دنیا کے سلسلے میں اگر آپ دیکھیں گے تو اسلامک لٹریچر کے اندر الگ الگ طرح کی احادیث موجود ہیں. ایک طرف آپ کو دنیا سے دور رہنے کے لیے کہا جائے گا, بہت زیادہ شدت سے مذمت کی جاتی ہے کہ دنیا کیا چیز ہے, بہت بری چیز ہے, ہر برائی کی جڑ ہے, اور ایک طرف ایسے کاموں کی طرف دعوت دی جاتی ہے جو اصلاً آپ کو دنیا کی طرف لے کر جاتے ہیں. آپ اگر دنیا کو دیکھیں, دنیا لفظ بنا ہے دنیا سے, دنیا کا مطلب ہوتا ہے پستی, لو, جو چیز پست ہے اسے دنیا کہا جاتا ہے. یعنی دنیا جس چیز جس نام سے بنی ہوئی ہے وہی پستی ہے. اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام, اللہم صل علی محمد, ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ دنیا کو دنیا اسی لیے کہا گیا ہے کہ وہ پستی ہے, اور آخرت کو اسی لیے آخرت کہا جاتا ہے کیونکہ وہاں پر اس انسان کو اس کے عمل کی جزا ملے گی. یعنی احادیث کے اندر اس دنیا کو پستی سے تعبیر کیا گیا ہے, بہت لو ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اتنی زیادہ مذمت کی گئی ہے, اب خدا نے ہمیں پیدا کیا اسی دنیا کے اندر, اور قرآن مجید کی وہ مشہور و معروف آیت اب تقریباً سب لوگ وہ پڑھتے ہیں, سورہ ملک کی, الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, ہم نے موت اور حیات کا کارخانہ اس لیے بنایا تاکہ ہمیں چیک کیا جائے, ٹیسٹ کیا جائے. کیوں ٹیسٹ کیا جائے بھائی؟ تاکہ خدا یہ چیک کر سکے کہ اس زندگی کے بعد ایک ابدی زندگی خدا کو ہمیں دینی ہے, ایک انفائنائٹ زندگی ہمیں دینی ہے, اس زندگی میں ہمیں کہاں رکھا جائے. یعنی ہمیں وہاں بھیجنے کے بعد فرسٹ رینک دیا جائے, سیکنڈ دیا جائے, تھرڈ دیا جائے, پاس کیا جائے, فیل کیا جائے, اسی چیز کو چیک کرنے کے لیے خدا نے ہمیں یہاں بھیجا. اب وہ ایک الگ بحث ہے, کیا خدا کو نہیں پتا ہے کہ ہم کیا کرنے والے ہیں؟ اب وہ عدل کی بحث ہے, اس طرف نہیں جانا ہے. لیکن لب لباب خدا نے ہمیں یہاں بھیجا ہے ٹیسٹ کے لیے, اس دنیا میں ہمیں رہنا ہے اور اپنی ٹیسٹ کو پورا کرنا اور پھر آگے کی زندگی جینا ہے. جب دنیا میں رہ رہے ہیں تو سیدھی سی بات, ہم لوگ بنے کس چیز سے, کس چیز سے خدا نے ہماری خلقت کی ہے؟ مٹی سے. جب مٹی سے بنے ہیں تو مٹی مٹی کو کھینچتی ہے, اس دنیا سے بنے ہیں تو اس دنیا ہمیں اپنی طرف راغب کرتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہمارے سامنے دونوں طرح کی احادیث ہے, میں آپ کے سامنے دونوں طرح کی احادیث کے تھوڑے سے نمونے پیش کرتا ہوں. اسلام کہتا ہے کہ عبادت کے 10 حصے ہیں. کتنے حصے؟ 10 حصے. اس میں سے ایک حصہ, سوری 9 حصے حلال رزق کمانے میں ہیں. اب حلال رزق کمانے کا مطلب کیا ہوا؟ آپ کو دنیا میں جانا پڑے گا, آپ کو بزنس کرنا پڑے گا, آپ کو جاب کرنی پڑے گی, آپ کو محنت و مشقت کرنی پڑے گی, تبھی جا کر وہ حلال رزق کما پائیں گے. ایک طرف اسلام کہتا ہے کہ اپنے قرابت داروں کی ہیلپ کرو, ایک طرف کہتا ہے آپ خمس نکالو, آپ زکات نکالو.
होम जकात निकलेगा कब? जब आप कुछ कमा रहे होंगे, जब आपके साल का कुछ बचत होगी, तो उसी बचत से तो 20% निकालना है हमें। जब बचत होगी नहीं तो फिर काहे का खुम्स, काहे की जकात, निसाब तक पहुंचेगा नहीं मामला। इस्लाम कहता है कि आप शादी कर लीजिए, आपका आधा हिमाल मुकम्मल हो जाएगा। शादी करके कोई हिमालया तो नहीं जाता है, शादी करने के बाद बीवी है, बच्चे है, घर वाले, सबको संभालना पड़ेगा। तो संभालने के लिए क्या करना पड़ेगा? संभालने के लिए दुनिया में जाना पड़ेगा, दुनिया के अंदर मुलव्विस होना पड़ेगा और दुनिया कमानी पड़ेगी। एक दिन जनाब ईसा कहीं से निकले, रास्ते में एक आबिद को देखा। उस आबिद से पूछा कि भाई क्या करते हो? कहा या नबी अल्लाह, मैं तो खुदा का इबादत गुजार बंदा हूँ। अब इस जमाने में वो आबिद वाबिद वाला कॉन्सेप्ट हम लोगों को समझ में नहीं आता है। पूरी जिंदगी कौन इबादत कर ले, 5 वक्त की नमाज हो जाए तो अल्लाह अल्लाह का एहसान। अब वो पूरी जिंदगी इबादत में गुजार देते थे, ऐसे ऐसे लोग भी हुआ करते थे। जनाब ईसा ने उसे पूछा कि अच्छा तू इबादत करता है तो तेरा खाना पीने का क्या मामला है? ऐसा तो है नहीं कि आप इबादत कर रहे हैं और अल्लाह की तरफ से रोज थाल आ रहा है कि चलिए आप हमारी इबादत कर रहे हैं तो खाना भी हम खिला देंगे। तो जनाब ईसा ने जब उससे सवाल किया तो उसने कहा कि या नबी अल्लाह, मेरा एक भाई है जो दुनियावी काम करता है, कमाता है, और वो कमाता है और मुझे पैसा देता है और उसी से मेरा खान पान चल जाता है और मैं खाना पीना खा लेता और मेरी जिंदगी ऐसे ही बसर होती है। जनाब ईसा ने बड़ा जबरदस्त जुमला कहा। ये कौन था? आबिद था, इबादत गुजार था, जिसने अपनी पूरी जिंदगी इबादत के नाम पे वक्फ कर दी थी। जनाब ईसा उससे कहते हैं कि ए बंदे खुदा, तेरा भाई तुझसे बड़ा इबादत गुजार है, जबकि वो हमारी जो एक फ्रेम है उस फ्रेम के हिसाब से इबादत नहीं कर रहा था, वो तो दुनिया कमा रहा था, जाहिरी तौर पर वो दुनिया कमा रहा था। लेकिन और ये बंदे मोमिन जो था वो इबादत कर रहा था, और जनाब ईसा क्या सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि तेरा भाई तुझसे बड़ा इबादत गुजार है। और ऐसी पूरी फहरिस्त आपको मिल जाएगी जहां पे आपको दुनिया की तरफ रगबत दिलाई जा रही है कि आप दुनिया में रहिए। इस्लाम के अंदर रोहबानियत हराम है, रोहबानियत नहीं होती। रोहबानियत क्या है भाई? रोहबानियत यानी कुछ मजाहिब के अंदर ये सिस्टम है कि अगर आपको खुदा से नजदीक होना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? दुनिया छोड़ दीजिए और गुफाओं में चले जाइए, गार में चले जाइए, पहाड़ों में चले जाइए। इस्लाम कहता है नहीं, रहना इसी दुनिया में है, सबके साथ रहना और फिर खुदा के नजदीक होना है। इस्लाम के अंदर रोहबानियत बिल्कुल ममनू है। आप कतई तौर पर समाज को छोड़कर ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि आप खुदा के नजदीक हो जाएंगे। एक तो ये होगी एक सेट ऑफ हदीस के जहां पर दुनिया के लिए ज्यादा रगबत दिलाई जा रही है कि नहीं तुम्हें वो सब काम करने जिसकी वजह से तुम्हें दुनिया में जाना पड़ेगा। उसी के सामने अहादीस की किताब में पूरे पूरे बाप भरे हुए जो दुनिया की मजम्मत है। इतनी ज्यादा मजम्मत दुनिया की है कि वाकई कोई दिल से पढ़ने वाला हो तो यही सोचेगा कि छोड़ो करो बंद और चलो हिमालया। इतनी ज्यादा रसूल इस्लाम एक हदीस में फरमाते अकबरुल कबायर, सबसे बड़ा गुना क्या है? दुनिया की मोहब्बत। और फिर आप एक हदीस के अंदर फरमाते हैं कि दुनिया की मोहब्बत तमाम गुनाहों की जड़ है। यानी इंसान जो भी गुनाह करता है कहीं ना कहीं से वो दुनिया और उसकी मोहब्बत उसके अंदर आ जाती है और उसी की वजह से वो गुनाहों में मुलव्वस हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये दो सेट ऑफ हदीस और दो तरह की अहादीस को हम मिलाए कैसे? एक तरफ आप कह रहे हैं कि दुनिया की मोहब्बत, मैंने हदीसे में छोड़ रहा हूँ काफी सारी अहादीस है लेकिन वो लंबा फिर मामला हो जाएगा। एक तरफ आप कह रहे हैं कि दुनिया मजम्मत है, दुनिया मुश्किल है, दुनिया से दूर रहना चाहिए, दुनिया की मोहब्बत दिल में नहीं आना चाहिए, और एक तरफ आप सारे वही काम करवा रहे हैं जिससे दुनिया में जाना ही पड़ेगा। तो अब इसको हम सेट कैसे करें, इस चीज को हम समझे कैसे? अल्लामा मजलिसी अलैहि रहमान ने इसकी बड़ी जबरदस्त मिसाल दी है कि ये दोनों तरह की जो अहादीस आई है अहले बैत अलैहिस्सलाम की, उसके अंदर तमाम दुनिया की मजम्मत नहीं है। ये समझ लीजिए, उस दुनिया की मजम्मत है जिस दुनिया के अंदर आप खुदा से दूर हो जाए, यानी जहां पे सिनारियों से खुदा निकल जाएगा उस दुनिया की मजम्मत है, वरना हर दुनिया की मजम्मत नहीं है। जहां महवर खुदा होगा तो कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन जैसे ही खुदा महवर से निकल गया तो अल्लामा फरमाते हैं कि फिर वो आपके लिए दिखने में इबादत हो सकती है लेकिन वो दुनिया हो जाएगी। कैसे? मिसाल के तौर पे
मिसाल ये दी जाती है कि मिसाल के तौर पे अगर हम और आप तकरीबन ताजिर लोग हैं, बिजनेस वाले, जॉब वाले हैं, अगर हम लोग दुनिया में रहे, दुकान पर बैठे, जॉब करे और उस वक्त भी हमारा महवर खुदा हो, हमारा सेंटर पॉइंट खुदा हो और हमें ये बात दिमाग में हो कि यहाँ रहते हुए मेरा खुदा मुझसे क्या चाह रहा है, क्या मेरे लिए हलाल है, क्या मेरे लिए हराम है, अगर इन सब बातों को मद्देनजर रखते हुए हम दुनिया में रहते हैं तो बकौल अल्लामा के फिर वो दुनिया आपकी जाहिरी दुनिया होगी लेकिन वो आपके लिए इबादत हो जाएगी। और अगर खुदा निकल जाता है और मस्जिद में भी आकर हम नमाज पढ़ने लगे इसीलिए कि सिर्फ असगर भाई आके देखेंगे और कहेंगे कि माशाल्लाह अकील मियां की किरात कितनी अच्छी है, कितनी लंबी नमाज पढ़ता है, तो फिर उसके बाद आपके लिए दिखने में वो इबादत होगी लेकिन मेरे लिए वो दुनिया है। जहां खुदा निकल जाता है मामला खराब हो जाता है। जहां खुदा रहेगा, चाहे आप बाजार में है तो आपके लिए इबादत है। इस्लाम इस बात का कायल नहीं है कि आपकी इबादत सिर्फ जब आप मस्जिद में आएंगे तभी होगी। कुछ मजाहिब ऐसे है कि जब तक संडे को नहीं जाइएगा आप तब तक आपकी इबादत नहीं हो सकती है, लेकिन इस्लाम वो मजहब है कि आपकी हर सांस को इबादत बना देगा। बस शर्त इतनी है कि इंसान को अपना महवर खुदा को बनाना है। जहां जिंदगी में खुदा सेंटर स्टेज में आ गया फिर इंसान की हर सांस इबादत है। और अगर खुदा निकल गया तो फिर बड़ा मुश्किल मामला है। फिर दिखने में मुत्तकी परहेजगार लोग कहाँ बह जाते हैं पता नहीं चलता, और बड़े अच्छे अच्छे लोग बह गए। और जब इंसान की दुनिया से खुदा निकल जाता है तो फिर उसके अंदर हुब्बे दुनिया आ जाती है, और वो हुब्बे दुनिया जो उसे खुदा से दूर कर दे इस्लाम उसकी मजम्मत करता है। वो दुनिया जो आपको खुदा तक लेके जाए उसकी मजम्मत नहीं करता है। और ये भी समझ लीजिए, बड़े अच्छे अच्छे लोग चले गए, हमारी डेफिनेशन में जो लोग मुत्तकी परहेजगार गिने जाते हैं जब हुब्बे दुनिया उनके अंदर आती है तो क्या हालत करती है। उमर साद लानतुल्लाह अलैह बेशुमार, ये तो अभी लानतुल्लाह अलैह हुआ बादे करबला, वरना कूफे में ये वहाँ की प्रतिष्ठित व्यक्तियों में से था जिनकी लोग इज्जत करते थे और कारियाने कुरान में से था। उस जमाने में हर कोई कारियाने कुरान नहीं होता था, बहुत चंद लोग होते थे, और इनके अब्बा सलामत भी अस्हाबे रसूल में से थे, इसलिए जाहिरी तौर पर भी पब्लिक में ये इमेज थी कि भाई रसूल खुदा के सहाबी का बेटा जिसके वालिद ने रसूल खुदा के साथ जिंदगी की है, तो वो भी एक प्लस पॉइंट था इसके पास। जाहिरी तौर पर जो जमाने के क्राइटेरिया के हिसाब से सब कुछ टिक मार्क था, लेकिन जहां हुब्बे दुनिया आती है। अब रिवायत सुनिएगा, रिवायत कहती है कि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद जब कूफे आया है तो इसको दैलम नाम की जगह पे लोगों ने गवर्नमेंट के खिलाफ बलवा किया, तो इसको 4,000 का लश्कर देकर सौंपा कि जाओ और तुम इन लोगों को ठीक करो और फिर उसके बाद तुम रई चले जाना। रई क्या है भाई? ईरान के जो करंट आज का तेहरान और वो एरिया, उसको रई कहा जाता है। वहां तुम्हारी गवर्नरी कन्फर्म। लेटर भी मिल गया था और ये साहब निकल गए। अब जैसे ही एक या दो दिन की मसाफत, दो दिन आगे बढ़े थे, यहाँ उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को पता चला कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुंच गए। उसने लेटर लिखा इमाम हुसैन को और लेटर लिख के कहा कि आप या तो मेरी बैयत, या तो यजीद की बैयत कर लीजिए, वरना तब तक मैं सोऊंगा नहीं जब तक आप बैयत ना कर लेंगे, या आपके खिलाफ इकदाम करूंगा। इमाम हुसैन ने उस लेटर का कोई जवाब नहीं दिया। कासिद ने कहा जवाब दीजिए, मुझे वापस जाना है। इमाम ने कहा इस खत का कोई जवाब नहीं है। जब ये जवाब नहीं आया और उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के पास कासिद वापस आया है तो बड़ा ही ज्यादा उसे गुस्सा आया कि हुसैन ने जवाब देने लायक तक नहीं समझा मुझे। इसने तय किया कि अब इमाम हुसैन के खिलाफ इकदाम करना है। किसका इंतखाब किया? उमर साद का। उमर साद जो 4,000 का लश्कर लेकर निकल चुका है, आदमी भेजा कि उमर साद से कहो कि वापस आए जाए, या तो हुसैन इब्न अली से बैयत ले, अगर नहीं ले सकता तो हुसैन इब्न अली के खिलाफ इकदाम कर दे। जैसे ही कासिद पहुंचा, उमर साद ने कहा कि भाई मैं निकल चुका हूं, आप किसी और को दे दीजिए। कासिद वापस आया उमर साद का लेटर लेकर, बात लेकर के भाई वो मना कर रहे, नहीं आने को कह रहे। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा कि जाकर कह दो नहीं आएगा, कोई मुश्किल नहीं। तो वो रे का परवाना, वो जो गवर्नरशिप लिख के दिए, वापस कर दे। जैसे ही ये बात पता चली, उमर साद वापस आया।
और आकर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद से कहता है कि मुझे छोड़ दीजिए, आप मुझे क्यों भेज रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ कूफे के अंदर 1, 2, 3, 4, 5 अलग अलग लोग हैं, आप उनको भेज दीजिए। उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा कि सजेशन मांगने नहीं भेज बुलाया है, सजेशन नहीं चाहिए तेरा, तुझे जाना है, नहीं जाना है तो रहेगा, परवाना वापस कर दे। हुब्बे दुनिया, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने कहा कि रहे का परवाना वापस कर दे। इसने कहा कि मुझे एक रात की मोहलत दी जाए, एक रात की मोहलत ली और इसने सोचना शुरू किया, अपने जान पहचान वालों से सबसे मशवरा भी किया, मैं क्या करूं। लोगों ने उससे कहा कि कतई तू इस दुनिया से खाली हाथ चले जाना, लेकिन हुसैन इब्ने अली के कत्ल का दाग तेरे अगर तेरे कुर्ते पे आया और तुझ पे आया तो कयामत के दिन तुझे किसी की शफात मयसर नहीं होगी और तेरे लिए जहन्नम के अलावा कोई जगह नहीं होगी। लोगों ने उसे बहुत समझाया, हत्ता के ऐसे लोग जिनका नाम बाद में तारीख में अच्छे लोगों में शुमार नहीं होता था, उन्होंने भी इसको टोका कि मत जा। रिवायत कहती है कि रात भर सोचता रहा, रात भर सोचता रहा और कहता है, ये उसके जुमले तारीख में लिखे हैं, कि मुझे पता है कि हुसैन इब्ने अली का कत्ल जहन्नम के अलावा मुझे कहीं नहीं लेकर जाएगा, लेकिन रई तो फिर रई है, रई मेरी आरजू है, रई मेरा मकसद है। सुबह तैयार हो जाता है, तैयार होकर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के पास आकर कहता है कि मैं हुसैन इब्ने अली के पास जाने के लिए तैयार हूँ, हुसैन इब्ने अली के पास जाने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, ये जब निकला है तो इसका प्लान ये था कि मैं कैसे भी करके कोई बीच वाला रास्ता निकाल लूंगा, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, हुसैन इब्ने अली से बैत भी करवा लूंगा, हुसैन का कत्ल भी नहीं होगा और मेरी राय की हुकूमत बच जाएगी। इसीलिए रिवायत कहती है कि 8 मुहर्रम तक कंटिन्यूस जब से ये कर्बला में आया था रोज इमाम हुसैन के साथ इसकी गुफ्तगू होती थी, रोज इमाम उसे समझाते थे, ये रोज इमाम को समझाता था कि भाई आप बैत कर लीजिए, क्यों इन सब चक्करों में पड़े हुए हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को समझाता था ताकि इमाम बैत कर ले, ताकि ये खुरेजी का वक्त ना आए और उसकी हुकूमत भी बच जाए, राय का परवाना उसके पास रह जाए। आखिरी मुलाकात में जब इमाम के पास ये आया है तो इमाम ने उससे कहा कि ए उमर साद, क्या तू मेरी अजमत को नहीं जानता है? उसने कहा हाँ मैं आपको जानता हूँ, रसूल इस्लाम की आपसे क्या नस्बत है मैं जानता हूँ। तो इमाम ने कहा तो मेरे कत्ल से बाज आ जा। उसने कहा कि या इब्न रसूलल्लाह मैं क्या करूँ, अगर मैं आपको कत्ल नहीं करूंगा, आपके खिलाफ इकदाम नहीं करूंगा तो ये लोग मेरे बीवी बच्चों को, ये मेरा घर तोड़ देंगे। इमाम ने कहा कि मैं घर बनवा दूंगा। कहा मौला मेरा जमीन वगैरह हड़प लेंगे। मौला ने कहा कि मैं अपनी तरफ से मदीने में एक बहुत बड़ी प्रॉपर्टी, वो प्रॉपर्टी तुझे दूंगा। और वो इतनी बड़ी प्रॉपर्टी थी कि अमीर शाम ने 10 लाख दिरहम के अंदर मांगी थी। इमाम ने कहा मैं वो देने को तैयार हूँ, तू मेरे कत्ल से बाज आ जा। उसने कहा कि मौला जब न रसूलुल्लाह मैं बाल बच्चे वाला आदमी, वो लोग नहीं छोड़ेंगे मेरे बच्चों को। तब इमाम ने उसे वो मशहूर जुमला कहा था कि ए उमर साथ तू रे की एक गंदुम भी नहीं खा पाएगा। तो उसने क्या जवाब दिया था कि मैं क्या खा लूंगा जी, रे की गंदुम नहीं खा पा लूंगा, मैं जौ से अपना काम चला लूंगा। हुब्बे दुनिया, ये उमर साद को ले डूबी। कहाँ ले डूबी? वो उमर साद करबला में जो लोग आए थे उसमें अक्सरियत सर्टिफाइड नासबी थे। नासबी उसे कहते हैं कि जो अहले बैत की दुश्मन थे। उमर साद अहले बैत की दुश्मनी में नहीं आया था, वो हुब्बे दुनिया में आया था। जब इंसान के दिल के अंदर हुब्बे दुनिया ढस जाती है तो वो इमाम का कातिल बन के खड़ा हो जाता है। और हम समझते हैं कि ये सब कहानी और ये सब बातें तो तारीख में बड़े लोगों के लिए है, जो हुक्काम हजरात थे, जो बड़े बड़े राजा महाराजा, क्योंकि हमें कौन मुल्क रह देने वाला है, हमारे पास कौन सा परवाना आने वाला है। ये रह एक सिंबल है, रह एक पैमाना है। उमर साद की रह एक गवर्नरशिप थी ईरान के किसी एरिया की, हमारे और आपकी रह कुछ और हो सकती है। उसकी राय बड़ी थी, हमारी राय छोटी हो सकती है। जो चीज हमें खुदा से दूर कर दे वो हमारी और आपकी राय है। दिखने में मैं मिंबर से मजलिस पढ़ रहा हूँ, आप लोग कहेंगे माशाल्लाह बहुत अच्छी मजलिस पढ़ रहा है, इमाम हुसैन की जाकिरी कर रहा है, खुदावंद मुताल से कुर्बत की बातें कर रहा है, खुदा की बातें कर रहा है। लेकिन अगर
इसी मिंबर पर बैठ के मेरे दिल में ये इरादा हो कि आज ये मिंबर मिल गया, कल परसों वो मिंबर मिल जाए, फला आश्रम मिल जाए, मेरा नाम हो जाए, इतना पैसा कमा लूंगा, ये कर लूंगा, तो ये मिंबर आपके लिए इबादत होगा, मेरे लिए मेरा राय है ये और मेरे लिए मेरी दुनिया है ये। जब इंसान की जिंदगी से खुदा निकल जाता है तो फिर इंसान की दुनिया वो मजम्मत वाली दुनिया हो जाती, और उमर साद इसी हुब्बे दुनिया में गया है। और दुनिया हम लोग किस चीज के लिए मर रहे हैं, किस चीज के लिए हम लोग मर रहे हैं, कौन सा साल चल रहा है, कौन सा साल चल रहा है इंग्लिश, मोहम्मद वाले मोहम्मद, मेरी आदत है मैं बीच बीच में पूछता रहता था कि पता चले है या सो गए आप लोग। 2024 मुझे इंसाफ से बताइए, 2024 में अल्हम्दुलिल्लाह सब इतने लोग बैठे हुए हैं, 2124 में से हम में से कितने लोग होंगे यहाँ पे, आज की लाइफ एक्सपेक्टेंसी देखते हुए जहाँ 60-70 और अब तो 35-30, कोविड के बाद तो 20 साल वाले को भी अटैक आ रहा है, यही नहीं पता मेंबर से उतर पाऊंगा कि नहीं, इतने हालात सख्त हो गए हैं, हम में से 2124 में कौन होगा। लाइफ एक्सपेक्टेंसी देख समझते हुए तो ये समझ में आ रहा है कि कोई नहीं होगा, खुदा किसी को जिंदगी तूले उम्र दे दे तो अलग कहानी है, वरना इन जनरल सेंस कोई नहीं होगा। जब 100 साल बाद हम में से कोई यहाँ नहीं होने वाला है, हम किस चीज के लिए मर रहे हैं, किस चीज के लिए अपनी जिंदगी को खपा रहे हैं, किस चीज के लिए हम खुदा की नाफरमानी कर रहे हैं, कौन सी दुनिया ऐसी है कि जो आज से हमें ये तक नहीं पता कि अगले सेकंड जहां पे हम लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे हैं, लोगों का माल हड़प रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, गीबत कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, उस जिंदगी का ये तक पता नहीं है कि अगली एक मिनट मिल पाएगी कि नहीं मिल पाएगी, और हम लोग मरे जा रहे हैं। और इमाम हुसैन ने इस दुनिया की हकीकत बताते हुए कि जिस दुनिया के अंदर खुदा नहीं होता है, इमाम ने एक लेटर लिखा था करबला से मदीना, ये व्हाट्सएप का जमाना नहीं है कि आप कुछ भी फॉरवर्ड कर दे, एक सेकंड में वहां पहुंचा, डबल टिक हुई, ब्लू टिक हुई, लोग समझ गए कि पहुंच गया, नहीं, उस जमाने में कासिद जाते थे एक सिटी से दूसरे सिटी, यानी जब बहुत ज्यादा मामला इंपॉर्टेंट होता था तभी जाकर लेटर लिखा जाता था, हर चीज फॉरवर्ड नहीं की जाती थी। इमाम हुसैन जब करबला पहुंचे तो तीसरी या चौथी मुहर्रम को आपने एक लेटर लिखा है, किसको लिखा, मदीने में मोहम्मद हनफिया के नाम और बनी हाशिम के नाम। अब लेटर लिखा है तो इसका मतलब यही होगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, लंबी चौड़ी चीज होनी चाहिए, क्योंकि भाई एक काफी जाकर आएगा टाइम लेगा। इब्ने कुवैलविया ने इसको नकल किया है, पांचवें इमाम की निस्बत से ये लेटर हम तक पहुंचा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला से मदीना एक लाइन का लेटर भेजा, एक लाइन का, और इमाम वक्त लेटर भेज रहे, इसका मतलब कुछ अहमियत की बहमिल बात है। आप वो लेटर समाप्त फरमाइए, इमाम क्या फरमाते हैं, मिनल हुसैन इब्न अली इला मोहम्मद इब्न अली व बनी मिम बनी हाशिम अम्माबाद, और यहाँ से इमाम का लेटर शुरू हो रहा है। फक अन्न दुनिया लम तकुन फक अन्न आखिरा लम तजुल वस्सलाम, एक लाइन का लेटर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला से कहाँ भेजा, मदीना। क्या फरमाया इमाम ने, हुसैन इब्न अली का खत मोहम्मद इब्न अली यानी मोहम्मद हनफिया और बनी हाशिम के नाम अम्माबाद, जैसे दुनिया थी ही नहीं और आखिरत ही सब कुछ है। यानी इमाम एहसास दिलाना चाह रहे हैं कि जिस दुनिया की वजह से तुम दुनिया के अंदर घुसे हुए हो, दुनिया के अंदर तुम खुदा को भूले हुए हो, उसकी कोई हकीकत नहीं है, और जिस आखिरत को तुम फरामोश कर रहे हो वही आखिरत है जो तुम्हारे साथ आने वाली है। हम लोग ये समझते हैं कि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है कि हम लोग तो ये सारे काम अंजाम देते हैं, माशाल्लाह इस्लामिक काम है, हम सारे काम वो अंजाम देते जो शियों की पहचान है, हम सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ये कर रहे हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि ये हुब्बे दुनिया तो ये दूसरे लोगों का काम है, हमारा काम नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब इतनी मजम्मत हुई है तो कल से क्या सब लोग दुनिया छोड़ दें, कल से क्या सब दुनिया छोड़ दें, मस्जिद आंबा चौक की मस्जिद के भाई ना, सब लोग यहाँ आ जाएंगे, सब बैठ जाएंगे, जैसे एहतिकाफ में बैठते सब यहाँ आ जाएंगे, दुनिया छोड़ो बहुत मजम्मत वाली जगह है, कभी भी इंसान बहक सकते, उमर साद को भी बहका के ले गए, हमें भी बहका के ले जाएगी,
या बकिया जो भी भावनगर में मस्जिद होगी सब पब्लिक वहां चली जाएगी, क्या दुनिया छोड़ दें हम लोग? नहीं, दुनिया नहीं छोड़नी है। बहुत अच्छा जुमला है, जब तक आप दुनिया में है तब तक मुश्किल नहीं है, लेकिन दुनिया जब आपके अंदर आ जाती है तब मुश्किल है। जब तक कश्ती पानी के ऊपर सवार होती है और पानी के पानी बाहर रहता है तो वो कश्ती नजात पा जाती है, लेकिन जिस दिन वो पानी कश्ती के अंदर आ गया तो फिर वो कश्ती नजात नहीं पाती है। वैसे ही दुनिया में रहिए, दुनिया के लज्जात को तनावुल करिए, दुनिया को समझिए, दुनिया के जो हलाल लज्जात है, हलाल एंटरटेनमेंट है, वो सारी चीज़ों के अंदर आप इस्तेमाल करें। मोमिन का ये हक है, कोई मना नहीं करता, लेकिन जब ये मकसद जाती है, अल्लाह ने इसको मीडिया बनाया, मीडियम बनाया है आखिरत तक पहुंचने का, सारी मुश्किल यहां आती है कि हम इसको मकसद बना देते हैं। जब इंसान इसको मकसद बना देता है तब मुश्किलें पैदा होती हैं, और जब इंसान का ये मकसद बन जाता है उमरे साद, तो तब भी आप कह सकते हैं कि डामाडोल केस था, कि दुनिया के चक्कर में ना थे, किसी और चक्कर में इमाम के मुखालिफत में आ जाता, क्योंकि उसकी पास हिस्ट्री कोई बहुत अच्छी नहीं थी और उसके वालिद की भी कोई इतनी अच्छी खास हिस्ट्री नहीं थी अहले बैत अलैहिस्सलाम के मुतालिक। लेकिन ऐसे लोग जो इमाम अली की मोहब्बत का दम भरते थे, ऐसे हालात में कि जब पूरी दुनिया अली अलैहिस्सलाम का हक को भुला कर गैरों की तरफ चली गई थी, तब ये अमीरुल मोमिनीन के साथ थे, ये सब लोग भी हुब्बे दुनिया में ले डूबी। जुबैर का नाम सुना है? कौन थे जुबैर? कोई हेल्प करेगा मेरी? जुबैर कौन थे जी? हम लोगों ने अक्सर मजलिसों में सुना होगा तलहा और जुबैर, ये क्या बोलते हैं, ये दो लोग हमेशा ट्विन नेमिंग है हमारे यहाँ, कुछ लोगों के डबल नाम, हमेशा अकेले नाम ही नहीं आते, वो दो साथ में ही होते, तलहा और जुबैर। जुबैर जनाबे खदीजा के भतीजे थे, जनाबे खदीजा के भतीजे थे। 15 साल की एज में पांचवे या छठे आदमी थे इस्लाम कबूल करने वाले, यानी जब रसूल इस्लाम मबूस हुए है तो सबसे पहले कौन थे? अली अलैहिस्सलाम थे जाहिरी तौर पर इस्लाम कबूल करने में, वो बहरहाल उनकी तो सवाल ही नहीं होता, लेकिन जाहिरी तौर पर जो पहला एक्सेप्टेंस उन्होंने किया और जनाब खदीजा ने किया, उसके बाद चौथे पांचवे या छठे नंबर पर जुबैर थे। पहली हिजरत जब हबशा में हुई है उस हिजरत में भी शामिल थे, और मदीने आने के बाद रसूल इस्लाम के साथ हमेशा रहे और हमेशा रसूल इस्लाम के मददगारों में थे। और हद तो ये थी कि जब रसूल इस्लाम इस दुनिया से रुखसत हुए और सब के सब लोग मुतनफ़िर हो गए अमीरुल मोमिनीन से और अमीरुल मोमिनीन के हक का इनकार किया, तो ये उन लोगों में थे जिन्होंने अहले सकीफा का विरोध किया था। और जब जनाब जहरा सलामुल्लाह अलैहा के दरवाजे पर आग लगाई गई है तो घर में जो चंद लोग बैठे हुए थे अमीरुल मोमिनीन के साथ, उसमें से एक जुबैर थे। इससे ज्यादा जब अमीरुल मोमिनीन और जनाब जहरा सलामुल्लाह अलैहा रात की तारीकी में लोगों के घर घर जाकर लोगों को ये याद दिला रहे थे कि अमीरुल मोमिनीन का हक है, दुनिया ने उसे छीन लिया है, और जब कहा गया कि आप जब अगर इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि ये अमीरुल मोमिनीन का हक है तो कल सुबह आप लोग आ जाइएगा और बतौर निशानी अपना सर मुंडवा लीजिएगा, तारीख कहती है कि सिर्फ 4 लोग आए थे, उसमें चौथे जुबैर थे, और इन 4 में भी सबसे ज्यादा उत्सुक जनाबे जुबैर थे कि अमीरुल मोमिनीन का हक लेंगे। ये तारीख के जुमले, वो आदमी जो अमीरुल मोमिनीन के लिए इतनी कुर्बानियां दे रहा है, और जनाबे जहरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा कब उठा है? रात की तारीकी में। उस रात की तारीकी में चंद लोग जो थे उसमें से जुबैर एक थे, और जनाबे जहरा की वसीयत पर गवाह जुबैर थे। और रिवायत कहती है कि जब पहली खिलाफत इस दुनिया से रुखसत हुई है तो मदीने की गलियों में तलवार लेकर निकले थे कि अब अली के अलावा किसी को खलीफा नहीं होने दूंगा। कितनी मोहब्बत होगी, कितना चाहते होंगे अमीरुल मोमिनीन को, पूरी जिंदगी रसूल इस्लाम को दे दी, और जिस वक्त अमीरुल मोमिनीन के खिलाफ पूरी दुनिया थी अमीरुल मोमिनीन के साथ खड़े थे। जब तीसरी खिलाफत इस दुनिया से रुखसत हुई है
तो शूरा कमेटी बिठाई गई थी 6 लोगों की कि आपको खलीफा सिलेक्ट करना है, सॉरी दूसरी खिलाफत के बाद। तो दूसरी खिलाफत के बाद जो 6 लोग बिठाए गए थे उसमें से एक जुबैर थे और एक अमीरुल मोमिनीन थे, और जुबैर का वोट अमीरुल मोमिनीन को मिला था। यानी अब तक अपनी बैयत बाकी रखे हुए थे, अमीरुल मोमिनीन के साथ थे, पूरी जिंदगी दे दी। और जब जाहिरी खिलाफत अमीरुल मोमिनीन की आई है 4.5 साल वाली, तो जो सबसे पहले लोगों में जिन्होंने बैयत की थी उसमें तलहा और जुबैर थे। तो जिस आदमी ने 15 साल की उम्र से लेकर अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम के नाम पे दे दी, अमीरुल मोमिनीन के नाम पे दे दी, शक हो सकता है उस आदमी के ऊपर? मैं तो ये समझता हूँ, एक मजलिस पढ़ के समझता हूँ कि मैंने आलम इस्लाम पे एहसान कर दिया, उसने अपनी पूरी जिंदगी खपा दी। और मैं समझता हूँ कि वो ये हुब्बे दुनिया ये सब चक्कर बड़े लोगों का है, हमारा कुछ नहीं है, हम तो छोटे लोग हैं। मरहूम कर्रार साहब का मशहूर जुमला है कि हर आदमी अपने आप में फिरौन है। वो बड़ा फिरौन था, उसलिए उसकी फिरौनियत बड़ी लगती थी, हम छोटे फिरौन है तो हमारी फिरौनियत छोटी लगती है। वरना मौका हमें मिले तो हम उसको भी मात दे दें, इतनी फिरौनियत हम अपने अंदर रखते हैं। क्योंकि इंसान के अंदर वो मादा है कि अगर उसे दुनिया मिले, उसे ताकत मिले तो एक्सप्लोइट करेगा, बहुत कम लोग होते जो इससे बच जाते। अब ऐसा आदमी कोई शक कर सकता है, कोई कह सकता है कि इसके साथ मुश्किल होगी? हम तो यही सोचेंगे कि इससे अच्छा आदमी कोई हो ही नहीं सकता, कि जब पूरी दुनिया अमीरुल मोमिनीन के खिलाफ थी तो ये उसके साथ खड़े थे। लेकिन जहां से वो हुब्बे दुनिया आती है ना, अच्छे अच्छों को ले डूबती है। क्या हुआ? अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत आई, इनको लगा कि हम तो बड़े पुराने लोग हैं, हमारी इतनी खिदमत है, तो अमीरुल मोमिनीन क्या करेंगे, हमें स्पेशल प्रेफरेंस देंगे। इन्होंने कहलवाया मोहम्मद बिन तलहा से कि अमीरुल मोमिनीन से कहिए कि एक को गवर्नरी कूफे की और एक को बसरे की गवर्नरी दे दे। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि तुम दोनों को मैं मदीने के लायक नहीं समझता, जाए कि उस जगह पे के जहां मैं बैठा हुआ वहां का गवर्नर ना बनाओ, कूफा और बसरा जो मेरे सामने नहीं है मैं कैसे तुम्हें गवर्नर बना दूं, तुम मुरीद एतमाद नहीं हो। पहला झटका लग गया। अब अमीरुल मोमिनीन ने अपनी खिलाफत में आकर जो सबसे पहला काम किया ना, वो ये था कि वो जो स्टाइपेंड बटता था उस जमाने में बैतुल माल से हर आदमी को उसके लेवल के हिसाब से पैसा दिया जाता था। अब पिछली हुकूमतों में प्रॉब्लम यह था कि कोई स्टैंडर्ड नहीं था, जिसको जो समझ में आया दिया जा रहा है, आपको कुछ देंगे आपको कुछ देंगे। रसूल खुदा की अजवाज में भी कुछ अजवाज को कुछ देंगे कुछ अजवाज को कुछ देंगे। बद्र में साथ थे, आपके अब्बा बद्र में थे तो आपको कुछ और मिलेगा, आप बद्र में थे तो आपको कुछ और मिलेगा, बनी उमैया से आपका ताल्लुक है तो आपको कुछ और मिलेगा, कोई स्टैंडर्ड नहीं था। अमीरुल मोमिनीन ने सब ठीक लेवल कर दिया और सीधा सीधा कहा कि एक हबशी गुलाम को जो मिलेगा वही अमीरुल मोमिनीन बतौर खलीफा लेंगे, यानी सबका लेवल एक कर दिया। ये बात इनको बड़ी खटकी कि अमीरुल मोमिनीन ने हमारा शहरिया स्टाइपेंड काट दिया, ये कैसे हम मान ले, कैसे हम एक्सेप्ट कर ले, हमारी तो बेइज्जती आबरू चली गई समाज के अंदर, हम बड़े प्रतिष्ठित लोगों में थे और अमीरुल मोमिनीन ने हमारा ही पैसा काट लिया। ये लोग आते हैं अमीरुल मोमिनीन के पास, वो जो मशहूर वाकया है ना कि अमीरुल मोमिनीन रात की तारीकी में बैठ के लिख रहे थे, जब ये दोनों आकर बैठे तो अमीरुल मोमिनीन ने पूछा पर्सनल काम से आए हो या ऑफिशियल काम से आए हो, तो कहा कि मौला पर्सनल काम है। तो मौला ने दिया बुझा दिया, नया दिया जलाया। हाँ मौला ये क्या किया? कहा कि ये दिया जो जल रहा था वो बैतुल माल से जल रहा था, अब तुम पर्सनल काम से आए हो तो ये दिए से मैं बात नहीं कर सकता, नया दिया जलाया। ये लोग समझ गए कि जो अली बैतुल माल का एक दिया भी वेस्ट ना होने दे वो हमें कहां से स्टाइपेंड दे देगा एक्स्ट्रा, ये समझ गए कि हमारी दाल यहां गलने वाली नहीं है। इन्होंने अपनी बात पेश की कि आपने हमारा पैसा काट दिया, हमारी बड़ी खिदमत है इस्लाम के लिए। रसूल इस्लाम ने कहा, अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि मुझसे ज्यादा तुम्हारी खिदमत है? उन्होंने कहा हम साबिकून में से, हमने पहले इस्लाम कबूल किया। मौला ने कहा मेरे से पहले तो नहीं किया है। कहा हमने बड़ी जंगों में शिरकत की है। कहा मुझसे ज्यादा तो तुमने शिरकत नहीं की है? इनके पास कोई जवाब नहीं था। अमीरुल मोमिनीन के सामने वह एक हबशी गुलाम खड़ा था। मौला ने कहा जितना वो लेता है उतना ही मैं ले रहा हूं, जबकि मैं खलीफा वक्त हूं। जब इन्होंने सुना और समझ में आया कि यहाँ पे कुछ मामला होने वाला नहीं है, इन्होंने कहा कि मौला हम इजाजत चाहते हैं, हम मक्के जा रहे हैं। मौला ने कहा कि मत जाओ। उन्होंने कहा हम उमरे के लिए जा रहे हैं। मौला ने कहा तुम फितना बर्पा करोगे। जो शख्स अमीरुल मोमिनीन की हिमायत में तलवार लेकर निकला था कि अली के अलावा कोई खलीफा नहीं हो सकता, वही शख्स जंगे जमल का बानी बनता है। इमाम वक्त के सामने तलवार लेकर इमाम वक्त के खिलाफ आ गया। हुब्बे दुनिया,
अब सुनिए, रिवायत कहती है कि जब ये जमल के मैदान में इकट्ठा हुए हैं, अमीरुल मोमिनीन ने मुलाकात की, जुबैर को याद दिलाया कि जुबैर कहाँ जा रहे हो तुम, मेरी अजमत तुम्हें याद नहीं है, रसूल इस्लाम ने तुम्हें बताया था। जब सारी बातें कही तो जुबैर को कहते चेंज ऑफ माइंड हुआ कि नहीं नहीं आपकी बात तो सही है, मैं मिस्टेक पे हूँ। लेकिन बेटे ने वरगलाया, जब बेटे को पता चला कि जुबैर जंग छोड़ के जा रहे हैं, तो बेटे ने कहा अच्छा डर गए अली की तलवार से, वरगलाया वापस आए। इंसान की राय कुछ भी हो सकता है, जुबैर का बेटा उसकी राय बना, खुदा से दूर करने वाली चीज, आए वापस। फिर उन्होंने तय किया कि ना इस तरफ ना इस तरफ, ना अमीरुल मोमिनीन की तरफ ना जंग करने वालों की तरफ, हम अपना अलग रास्ता छोड़ेंगे, और निकल गए वहां से। जब निकले रास्ते में किसी ने अकेला पाया, उनका गला काटा, तलवार लेकर उनका कातिल जब अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में आया है, तो दरवाजे पर खैमे के दरवाजे पर खड़े रहकर कहता है कि अमीरुल मोमिनीन से कहो कि जुबैर का कातिल आया है। जब जुबैर के कातिल की बात हुई, अमीरुल मोमिनीन ने उसे अंदर बुलाया, उसकी मजम्मत की कि तूने जो काम किया है वो गलत काम किया है। और रिवायत कहती है कि अमीरुल मोमिनीन ने जुबैर के लिए मरसिया पड़ा है कि ए जुबैर तेरी कितनी खिदमत थी दीन के लिए, और देख तेरा हश्र क्या हुआ। ये हम सब के लिए लेसन की जगह है, सोचने की जगह है। अगर हम ये समझते हैं कि हमारा टाइम टेबल और हमारे टिक मार्क सारे 1 2 3 4 5 6 सारी चीज़ें बतौर जो एक अच्छे मुसलमान को एक शिया को करनी चाहिए, तो हम सेफ है, ऐसी बात नहीं है। शैतान कभी भी इंसान को ले डूबता है, और ऐसी जगह से ले डूबता है। हम जो ये छोटे छोटे गुनाह होते हैं, उन छोटे छोटे गुनाह, हम ये कहते हैं एक ही तो झूठ बोला है, क्या फर्क पड़ जाता है, थोड़ा सा ही तो हराम कमाया है, बाकी तो हम खुम्स निकाल ही देते हैं, बकिया तो हम इस्तेमाल कर ही लेते अच्छे कामों में, फलाई कामों में दे ही देते, थोड़ा सा हराम कमा लिया क्या फर्क पड़ जाता है, एक ही तो गीबत की है क्या फर्क पड़ जाता है, किसी एक ही मोमिन के साथ तो हम नहीं बोल रहे क्या ही फर्क पड़ जाता है, 50x50 का एरिया तो ले लिया बगल वाले का क्या फर्क पड़ जाता है। ये छोटे छोटे गुनाह जब इंसान के पाइलअप होते हैं, तो इंसान को क्रिटिकल जंक्शन पर फैसला करने नहीं देते हैं। उमर साद भी रात भर सोचता रहा, और हुर अलैहिस्सलाम भी रात भर सोचते रहे। उमर साद रात भर सोचने के बाद भी लानतुल्लाह हो गया, और हुर रात भर सोचने के बाद अलैहिस्सलाम हो गए। क्यों? दोनों ने सोचा था, लेकिन हुब्बे दुनिया उमर साद को डुबा ले गई, और हुर अलैहिस्सलाम ता कयामत अलैहिस्सलाम हो गए। जब इंसान के अंदर से वो जो तस्किए नफ्स है, जाहिरी तौर पे हम नमाज पढ़ रहे, रोजा रख रहे, सब कुछ कर रहे, लेकिन जब तक ये अंदर साफ नहीं होगा, तो क्रिटिकल जंक्शन में हक और बातिल के जगह पे इंसान खत्म हो जाता है। चाहे फिर वो कारी कुरान क्यों ना हो, चाहे वो नमाज क्यों ना पढ़ता हो, लेकिन हक और बातिल के मार्के में फिर इंसान इमाम के खिलाफ आके खड़ा हो जाता है। चाहे उमर साद हो, चाहे जुबैर हो। सलावत पढ़ते मोहम्मद और मोहम्मद। इसीलिए आलिम दीन ने बहुत अच्छा जुमला कहा था, करबला में जब इमाम हुसैन शहीद हो रहे थे, 70 कदमों की दूरी से बहन ने देखा था भाई को शहीद होते हुए, तो किसे आवाज दी थी? 30,000 का लश्कर था, उमर साद को क्यों आवाज थी? कह उमर साद तू खड़ा देख रहा है मेरा भाई शहीद हो रहा है। ये मेरे जुमले नहीं, आलिम दीन को कोट कर रहा हूं मैं। क्यों उमर साद? बकिया कोई नहीं था, कत्ल करने वाला शिम्र था, सिनान बिन अनस का नाम आता है। उमर साद क्यों? क्योंकि उनका जुमला है, वो कहते हैं कि बकिया जो आए थे वो सर्टिफाइड नासबी थे, वो अहले बैत के बुक्स में आए थे, ये जो आया था ये हुब्बे दुनिया में आया था। बीबी मुतवज्जे करा रही थी कि ए उमर साद तू कहाँ आ गया है, हुब्बे दुनिया तुझे कहाँ ले आ गई कि तू एक इमाम का कत्ल करने पर आमादा हो गया है। इसीलिए करबला में जो लोग थे इमाम के साथ, उनका जिंदगी का महवर खुदा था, इसीलिए वो करबला के शौदा में शामिल हुए। और इमाम का जुमला, इमाम का जुमला होता है, किसी शायर का जुमला नहीं होता। इमाम का जुमला टू द पॉइंट और सिचुएशन को 100% फिट करता है, ना 95 होता है ना 105 होता है, 100% फिट करता है, क्योंकि वो इमाम का जुमला है। और जब इमाम ने कहा कि तुम्हारे जैसे अस्हाब किसी को नहीं मिले, इसका मतलब तय बात है कि किसी को नहीं मिले। और वो उनकी मोहब्बत थी खुदा के लिए और खुदा के वली के लिए कि वो वहां तक पहुंचे। और सिर्फ इमाम के साथ अस्हाब नहीं, जो भी इमाम के साथ आए थे उन्होंने करबला के अंदर वो मुजाहरा किया है,
खुदा तौहीद का मुजाहरा किया है। हमीद इब्न मुस्लिम कहता है कि मैंने करबला में जब सब शहीद हो गए, हुसैन अपनी आखिरी जंग के लिए आए हैं, खड़े हैं, मुखातब होकर बात कर रहे हैं। हमीद कहता है कि मैंने वो इत्मीनान हुसैन इब्न अली के चेहरे पे देखा, वो देखकर कोई ये नहीं कह सकता कि ये वही शख्स है जिसका पूरा घर उजड़ गया है। कहां से आया वो इत्मीनान, कहां से आया वो सुकून? वो खुदा के साथ रब्त था हुसैन इब्न अली। और सिर्फ हुसैन इब्न अली नहीं, ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने भी ये दर्स दिया है कि कैसे अपनी जिंदगी का महवर खुदा को बनाया जाता है। रिवायत के जुमले है कि जब 11 मुहर्रम को ये काफिला निकला है तो वहां से गुजारा गया जहां पर शहदा के लाशें थे। ज़ैनब ने जब अपने भाई के लाशें को देखा कि एक जगह ऐसी नहीं थी कि जहां तीर तबर न लगे हो, जहां जख्म न हो, बीबी ने अपने आप को ऊंट से गिराया है। गिराने के बाद बहन भाई के लाश पे आती है, भाई के लाश पे आकर जनाब ज़ैनब का जुमला समाज फरमाइएगा, बहन ने पहले देखा कि कोई ऐसी जगह मिल जाए कि जहां जख्म न हो, लेकिन हाय रे ज़ैनब, कोई जगह न मिली कि जहां पे जख्म न थे। बीबी ने अपने हाथ भाई के लाशे के नीचे रखकर आसमान की तरफ देखकर कहा, अल्लाहुम्मा तकब्बल हाज़ल कुर्बा, खुदाया हमारी इस कुर्बानी को कबूल फरमाना। ज़ैनब ने इस आलम में भी दुनिया को ये सबक दिया कि जब मेरा भाई, मेरा सब कुछ लुट गया, लेकिन उसके बाद खुदा ही महवर है। अब रिवायत के जुमले है कि बीबी ने मदीने का रुख किया और मदीने का रुख करके कहती है, ए नाना, आपके ऊपर आसमान के मलाइका ने नमाज पढ़ी, आइए देखिए आपका हुसैन है जो खून में गलता है। फिर अपनी माँ की तरफ मुतवज्जे होकर कहती है, ए मादरे गिरामी, ए बिनते खैरुल बशर, आप करबला में होती तो देखती कैसे आपका हुसैन खून में गलता है। على لعنة الله على القوم الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزق توها وتمتعه فيها طويلا.